हेलो फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं कि मेरा सामने एक लैपटॉप है। तो फ्रेंड मैं लैपटॉप को ओपन करता हूँ। तो फ्रेंड देखिए, आप सभी लोग जानते हैं कि लैपटॉप में एक कीबोर्ड होता है। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि एक्स्ट्रा कीबोर्ड लगा लेते हैं, साइड में जो एक पोर्ट है उस पोर्ट से एक्स्ट्रा कीबोर्ड लगा लेते हैं। लेकिन फ्रेंड कभी कभी ऐसा होता है कि हम लोग लैपटॉप करके ऐसे जगह ले जाते हैं जहाँ पर बहुत सारे के मतलब डस्ट है। तो उसके लिए क्या होता है, जब लैपटॉप हम लोग चलाते हैं, ये जो लैपटॉप का जो कीबोर्ड है आप देख सकते हैं, इस कीबोर्ड के साइड में जो थोड़ा सा मतलब गैप है, इस गैप से डस्ट अंदर चला जाता है। तो अगर अंदर चला जाए तो इसको हम लोग क्लीन नहीं कर पाते। तो क्योंकि ये लैपटॉप के साथ है, अटैच है, तो मतलब बहुत सारे के डस्ट अगर चला जाए तो लैपटॉप ख़राब भी हो सकते हैं। तो इसके लिए मैं एक बहुत अच्छे सॉल्यूशन ढूंढा हूँ और इसके लिए मैं एक चीज़ ऑर्डर किया हूँ लैपटॉप के लिए। तो फिर देख सकते हैं मैं अमेजोन से इसको ऑर्डर किया हूँ। तो मैं इसको ओपन करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो फिर देखिए, तो फिर देख सकते मैं इसको अमेजोन से ऑर्डर किया और ये है लैपटॉप का एक की गार्ड। तो फ्रेंड देख सकते हैं कैसा, देख लीजिए। वीडियो बहुत ही छोटा है, वीडियो को थोड़ा लाइक कर दीजिए अगर वीडियो अच्छी लगी तो मैं इसको ओपन करते हैं। देखिए, तो अगर मैं इसको ऊपर में सेट कर दूं तो बिल्कुल ये सेट हो जाएगा। तो फ्रेंड देख सकते हैं क्योंकि ये इसका इस मॉडल के लिए है। फ्रेंड याद रखिए, अगर ये खरीदने जाए या ऑनलाइन से ऑर्डर करें तो आप ज़रूर ये जो कर्नर है ये देख लीजिए। जैसे मेरा ये जो मतलब जब ये राउंड नहीं है, कर्नर है। अगर कोई की मतलब लैपटॉप में थोड़ा सा राउंड होता है तो आपका जो लैपटॉप का मॉडल है वो मॉडल जरूर चेक कर लीजिए। तो मेरा जो HP का लैपटॉप है 15Q, तो अगर ये सेम मॉडल आपका है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक देकर रखूँगा इस मॉडल का भी, और 2-4 और मॉडल का भी मैं लिंक देकर रखूँगा। तो आप भी चेक कर सकते हैं। जरूर आप चेक, जब भी खरीदने जाए या ऑर्डर करें तो जरूर चेक कर लीजिए ये जो कर्नर है आपका लैपटॉप में कहाँ कौन सा स्विच है, तो वो देख कर आप ऑर्डर करें। क्योंकि कभी कभी होता है मतलब सभी लैपटॉप का जो कीबोर्ड होता है अलग अलग होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये बहुत ही कार्यकर है, मतलब लैपटॉप के लिए बहुत ही अच्छी है। क्योंकि आप देख सकते हैं अगर इसमें बहुत सारा डस्ट भी आ जाए ना, तो आप इसको ओपन करें ऐसे, या ओपन करने के बाद इसको धोकर फिर इसमें लगा दें, धोकर सुखा कर फिर इसमें लगा दें। तो देख सकते हैं इसके लिए मतलब लैपटॉप में एक भी डस्ट इसके अंदर नहीं जाएगा, पूरा का पूरा गार्ड है। तो आप देख सकते हैं ये लैपटॉप के लिए बहुत अच्छी है। तो फ्रेंड वीडियो कैसे लगी, अच्छी लगी तो एक लाइक करके जाना फ्रेंड, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर ऐसे वीडियो देखना चाहते हो तो फ्रेंड वीडियो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।